नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है राजेश बदन और आज मैं आपके लिए एक स्पेशल वीडियो लेके आया हूँ। ये बड़ी कॉमन सी प्रॉब्लम है मैकबुक प्रो के अंदर जो कि मैं यूज़ करता हूँ। इसमें एक्चुअली क्या हो रहा है कि जैसे मैं इसको ऑन करता हूँ, यहाँ पे आप देखिए लाइट ऑन हो रही है और ये 3 टाइम बीप कर रहा है। और ये कंटिन्यूसली करता रहेगा और मेरा डिस्प्ले नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, इसका मेन रीज़न इसके बिहाइंड है दैट इज़ योर रैम। जो रैम आपने फिक्स की है वो सही तरीके से नहीं लगी हुई या उसमें कोई इशू है, उसको आप डिटैच करके दोबारा अटैच कर दीजिए तो ये प्रॉब्लम 100% आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए इसको ओपन करते हैं, मैं दिखाता हूँ आपको कहाँ जाके आपने इशू फिक्स करना है। उसके लिए आपको चाहिए स्मॉल साइज़ के स्क्रू ड्राइवर। आप ये देखिए, ये स्मॉल साइज़ का जो है स्क्रू ड्राइवर ये आपके पास ज़रूर होना चाहिए इसके स्क्रू ओपन करने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं इसका चार्जिंग केबल रिमूव कर देता हूँ। एक बार शट डाउन ज़रूर कर लें। ये हो गया शट डाउन। इसको बैक साइड को इसको फ्लैप कर लीजिए अपने, यहाँ से ये ओपन हो जाएंगे सारे स्क्रू। और ध्यान रखिएगा, स्क्रू को बड़े ही ध्यान से आपने रखना है, कहीं पे भी आप रखेंगे क्योंकि ये बहुत छोटे से स्क्रू हैं और बहुत पॉसिबिलिटी है कि ये गुम हो सकते हैं। तो बड़े ध्यान से आपने इनको एक जगह पे प्लेस करना है। सारे सेम साइज़ के हैं तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी कि लगेंगे नहीं, कहीं पे भी लग जाएंगे। ये थोड़े से लंबे स्क्रू हैं जो बैक साइड में लगते हैं। यहाँ पे देखिएगा डिफरेंस दोनों का। इसको मैं अलग ही रख रहा हूँ। तो सारे स्क्रू रिमूव हो चुके हैं। इस तरीके से यहाँ से रिमूव हो जाएगा। ये है दोस्तों बेसिकली रैम, जिसके कारण ये प्रॉब्लम कर रहा है। ये देखिए 2 रैम है, तो इसको ऐसे ही जैसे आप इसको रिमूव करेंगे वैसे ही आपने इसको प्लेस करना है। ये इस तरीके से निकल आएगा। यहाँ पे देखिए, ये जो बार कोड है ये ऊपर आना है। एक रैम इसके नीचे, एक ऊपर है। 2 रैम है, एक 2 GB की है और एक 8 GB की है। तो टोटल 10 GB की रैम मैंने इसमें डलवा रखी है। फिर इसको आप ऐसे कीजिए, देखिए डस्ट है दोस्तों, इसमें डस्ट आपको क्लीन करनी पड़ेगी। कपड़ा देना। एक कपड़ा लेते हैं जिससे हम क्लीन करेंगे। अगर आपके पास ब्रश है तो वो ज़्यादा बेटर है। तो दोस्तों अच्छे से क्लीन करके आपने इसको दोबारा वहीं पे प्लेस कर देना है। जैसे मैंने इसको नीचे किया है, इसी के ऊपर अब मैं ये देखिए एक आपने प्लेस कर दी है ऑलरेडी। अब मैं सेकंड प्लेस करने जा रहा हूँ इसको।
ये देखिए दोस्तों, बस इतनी सी प्रॉब्लम थी, ये बिल्कुल सॉर्ट आउट हो गई है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। बाकी तो आप मेरे ख्याल से वीडियो को ज़्यादा लंबे करने का कोई फ़ायदा नहीं है। आप स्क्रू तो आप अपने आप कर सकते हैं, तो हम लोग स्क्रू उसको कस के इसको हम यूज़ करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं अपने चैनल पर लेके आता रहता हूँ। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्द ही मिलते हैं अपनी अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।